हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, इसकी तस्बीह करें। और जो चाहता है कि मैं रहमत में नहला दिया जाऊं, मेरे चारों जानब करम ही करम हो, आसानी ही आसानी हो, तो फिर वो तस्बीह ले ले और दुरूद व सलाम पढ़ना शुरू कर दे। फिर वो करम में नहा दिया जाएगा। फिर उसकी ज़ुबान से लेकर दिल तक, दिल से लेकर रूह तक, रूह से लेकर ज़ुबान तक, हर चीज़ में अल्लाह मिठास पैदा कर दे। और आप ज़रा समझिए, एक कतरा अल्लाह की रहमत का किसी को मिले तो दुनिया और आखिरत उसकी